खांसी के क्या कारण है? खांसी आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि वायरल संक्रमण, एलर्जी, मौसमी बदलाव, धूम्रपान, अपच और फेफड़ों के रोग। खांसी आना आम बात है और यह शरीर को साफ करने का एक तरीका है। 1 वायरल संक्रमण, सर्दी, जुकाम और कोरोना वायरस जैसी वायरल बीमारियों से खांसी हो सकती है। 2 एलर्जी या मौसमी बदलाव, एलर्जी या मौसमी बदलाव के कारण खांसी हो सकती है। 3 धूम्रपान, धूम्रपान करने वालों को अक्सर खांसी होती है। 4 फेफड़ों के रोग, अस्थमा, निमोनिया और ब्रोंकाइटिस जैसे फेफड़ों के रोगों की वजह से भी खांसी हो सकती है। 5 गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स रोग, GERD, जब पेट का एसिड आपके अन्न प्रणाली में आता है तो ये खांसी का कारण बन सकता है।